Hello, welcome to Arvind Singh Academy. We are discussing real numbers and this is video lecture 9. I hope you have already watched part 1 to part 8. You are watching this part 9. And in this lecture, we are going to discuss some theorems and thereafter we will some question also. So, first thing is that the theorems that if a real number, any real number with a real number with decimal in decimal expansion can be terminating if and only if it is a factor of it can be represented in form of p by q, and q is a factor of 2 and 5. Like theorem is like this. Theorem is, let x be any rational number, any a rational number in which decimal expansion terminates, terminates, then x can be expressed in form of p by q, where p and q are co prime number means HCF must be 1, and q can be expressed in form of 2 to the power m and 5 to the power n, product of 2 to the power m and 5 to the power n. This is what the theorem says. So I would like to discuss this, that if x be any rational number with decimal expansion, suppose x is a number 2.345, so 2.34 simple number. So this can be, because here decimal expansion terminates, there is no data thereafter. So this further can be written as 2.34, can be written as, if you remove this point, there will be 1 in denominator, aur uske baad kitne digit hai, 2 zero ho jayenge. So this can be written as 234 upon 100. अभी ये 2 से कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो गया 117 अपॉन 50, और अब ये को प्राइम नंबर है, क्योंकि 117 अब इसमें नहीं, ये कैंसिल होगा किसी से, ठीक है, तो ये को प्राइम नंबर है. अब इसमें 117 को क्या लिख सकते हैं, 50 को लिख सकते हैं 2 into 5 into 5, तो 117 अपॉन 2 into 5 स्क्वायर, 2 to the power 1. And this is what the form that we are discussing here, that it must be in form of 2 to the power m and 5 to the power n. 2 to the power m and 5 to the power n. 2 m is 1 and n is 2 here. So any, let us consider another example, and why this happens. So also we will discuss the same thing, that why this will happen. Suppose 42.837. like this is a number, then this further can be written as 42.837 can be written. If you remove this, there will be 1 in denominator, and because after 3 digits there are 3 zeros, and so ye 2 or 5 se divide hoga nahi, ye ab yahan pe kisi bhi tarah se aap karoge to ye 12 से किसी से कैंसिल नहीं होगा, ना इधर 2 से ना 5 से, तो ये हो गया 42837 अपॉन 1000, और 1000 को 10 into 10 into 10 लिख सकते हैं, तो 10 को क्या लिख सकते हैं फर्दर, 2 into 2 5, 2 into 5, 2 into 5, that is 2 to the power 3 and 5 to the power 3. So here m and n are equal, but even then it may be equal, may not be equal, but we can represent the same thing in form of 2 to the power m and 5 to the power n, where m and n
आर पॉजिटिव इंटीजर्स, पॉजिटिव इंटीजर्स होना चाहिए। एम और एन क्या होना चाहिए? पॉजिटिव इंटीजर्स होना चाहिए। तो इस तरीके से अब इसका लॉजिक क्या है? व्हाट इज द लॉजिक बिहाइंड दिस? लॉजिक इज दैट सिंस क्यू क्यू इज ए नंबर मल्टीपल ऑफ 10, मल्टीपल ऑफ 10, यू हैव सीन हियर दैट हियर क्यू इज ए नंबर व्हिच इज मल्टीपल ऑफ 10, इन प्लेस ऑफ क्यू देयर इज ए 100 एंड दिस इन प्लेस ऑफ क्यू देयर इज ए 1000। Even then, in simplest form also, it will be a factor of 2 and 5. And 10 has factor 2 and 5. So, therefore, 10 can be expressed in product of 2 and 5 and 5, and therefore Q can be expressed in product of 2 and 5, which can be of form Q is equal to 2 to the power m, 5 to the power n, for some positive integer m and n. And this is what the proof. If x is equal to p by q, is a rational number in which Q is a factor of P is a factor of 2 to the power m and 5 to the power n, where m and n are positive integers, then X must be terminating in decimal expansion। ये है दूसरा थ्योरम। अब इस थ्योरम को कैसे करोगे? इसमें कोई एग्जांपल लेते हैं। अगर ये 2 और 5 का फैक्टर है तो ये एक्सपेंशन Q में, if q is a factor of 2 and 5, तो ये expansion terminate होगा, ये कहना है। कोई example लेते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमने ले लिया 9/20। अब ये देखिए, तो 9/20 में 20 क्या है? 2 और 5 का factor है, that is factor of 2 into 5, है ना? 9 upon 2 square into 5 to the power 1. This is in form of what? 2 to the power m and 5 to the power m. So, they must have a terminating decimal point. And how is that? We can divide it. 9 by 20, 0. If you put decimal, then it will be 90. 24 ja 80. 10 bachi ja 25 ja 100. So, ye aaga. Ye iska decimal representation hai. Aur ye terminate ho raha. एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे आप ले लीजिए कोई 13/25, ये है। अब इसको भी आप चाहें तो डिवाइड कर सकते हैं, तो ये होगा 0.13, सो 25 फोर जा 100, फिर 30 बच गया, 25 5 जा कर सकते हैं 125, है ना? तो फिर 5 बच जाएगा, 5 पे 0 50 एंड 25 2 जा 50, तो ये हो गया इसका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन। तो किसी भी नंबर का, और एक एग्जांपल आप चाहे तो ले सकते हैं, मान लीजिए आपने ले लिया 117/8 ओनली, राइट ना? तो अब इसको कैसे करोगे? तो ये देखो, डिवाइड करोगे 117 को अगर 8 से, तो 8 बन जा 8, बच गया 37, ठीक है? ये हो गया 8 4 जा 32,
बच गया 5, फिर 0 आ गया, 8 6 जा 48, डेसिमल रखने के बाद ये हो गया 48, फिर बच गया 2 0, 8 2 जा 16 एंड फिर बच गया 4 0, 8 5 जा 20 40, तो ये कैंसिल हो गया पूरी तरह से, है ना। तो ये एक्सटेंशन हो गया क्या 14.625। तो सिर्फ 2 का एक्सपेंशन हो तब भी, है ना, और 5 का यहाँ एक्सपेंशन है तब भी, और 2 और 5 का एक्सपेंशन है तब भी, हर हालत में ये टर्मिनेटिंग डेसिमल्स होंगे, ठीक है ना। तो ये डेसिमल एक्सपेंशन इसका टर्मिनेट करेगा ही करेगा। अब फाइनली एक ये कंक्लूजन आ गया, ये भी थ्योरम के तौर पे ही इसे याद रख सकते हैं कि इफ एक्स बी एनी रेशनल नंबर, इफ एक्स बी इज इक्वल टू पी बाई क्यू, बी एनी रेशनल नंबर, रेशनल नंबर सच दैट क्यू इज ए फैक्टर ऑफ, सच दैट क्यू इज ए फैक्टर ऑफ 2 and 5, then Q must 2 and 5, and then Q can be written as 2 to the power m and 5 to the power n for some positive integers m and n, positive or non-negative integer भी कह सकते हैं। पॉजिटिव इंटीजर कहने के बजाय यहाँ पे नॉन निगेटिव इंटीजर कहें तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि ये इनकी वैल्यू जीरो भी हो सकती है, तो फॉर नॉन निगेटिव इंटीजर कहें तो ज्यादा बेहतर होगा आई थिंक, है ना। फॉर नॉन सम नॉन निगेटिव इंटीजर्स, नॉन निगेटिव इंटीजर्स एम एन एन, देन एक्स मस्ट बी टर्मिनेटिंग डेसिमल, डेसिमल रिप्रेजेंटेशन, एक्स मस्ट बी टर्मिनेटिंग डेसिमल रिप्रेजेंटेशन। तो इस तरीके का एक थ्योरम हो गया, और इस थ्योरम को आप दिमाग में रखेंगे कि अगर क्यू फैक्टर हो रहा है, किसका क्यू अगर फैक्टर हो रहा है 2 और 5 का या दोनों का, तो ये एक टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। ये बात अगर दिमाग में रहेगी तो आप सवाल आसानी से कर सकते हैं, ठीक है ना। ये बात दिमाग में होगी सवाल आसानी से कर सकते हैं। भाई ये सवाल देखते हैं, सवाल है हमारे पास ये, ठीक है, क्या है सवाल देखिए। विदाउट एक्चुअल परफॉर्मिंग द लॉन्ग डिवीजन, विदाउट परफॉर्मिंग, स्टेट वेदर द रैशनल नंबर हैज टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग। तो क्या करेंगे, टर्मिनेटिंग कौन होगा जो टू डिनोमिनेटर 2 और 5 के रूप में एक्सप्रेस किया जा सके, है ना। सो लेट अस सी यहाँ पे 2 और 5 के फॉर्म में कौन कौन एक्सप्रेस किया जा सकता है, ठीक है। Here and first question, we can see that 13 upon 3125. 3125 is nothing else but 5 to the power 5. ये 5 to the power 5 is in form of, since it is in form of 2 to the power m and 5 to the power n, and therefore it is a terminating decimal representation. Terminating decimal representation. Similarly, for question number 2, 17 upon 8, 8 can be written as 2 to the power 3, so it will be also terminating decimal representation. 64 can be written as, so this can be written as 64
और ये इसमें क्या है, सिर्फ 2 और 5 के नहीं है फैक्टर, 7 और 13 भी है, इसलिए क्या हो जाएगा ये नॉन टर्मिनेटिंग। यही आपको बताना था कि टर्मिनेटिंग है कि नॉन टर्मिनेटिंग। फोर्थ क्वेश्चन इज लाइक क्या है फोर्थ, 15 अपॉन 1600, 15 अपॉन 1600। फोर्थ क्वेश्चन इज 15 अपॉन 1600। सो 1600 क्लियरली ये है 16, तो 16 × 100 आप लिख सकते हो, और 16 को आप लिख सकते हो कितना, 2 का पावर 4, और 100 को 2 स्क्वायर × 5 स्क्वायर। तो ये सारे फैक्टर किसके किसके फॉर्म में आ गए, ये आराम से 5 से काट भी सकते हैं, वैसे तो एक 5 से एक 5 कट जाएगा, तो ऊपर आ जाएगा कितना 3, और नीचे रह जाएगा 3 अपॉन, यहाँ पे नीचे हो जाएगा 2 टू द पावर 6 × 5 टू द पावर 1। तो ये 2 टू द पावर m एंड 5 टू द पावर n के फॉर्म में है, इसलिए ये हो गया टर्मिनेटिंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ, फिफ्थ है 29 अपॉन 343, 29 अपॉन 343। फिफ्थ क्वेश्चन इज 29 अपॉन 343, 29 अपॉन, दिस इज 7 × 7 × 7, so that is 29 upon 7 to the power 3, since there is no factor of 2 and 5, therefore it is non-terminating. ठीक है, sixth question इस तरीके से देख सकते हैं, sixth question में है 23 upon 2 to the power 3 and 5 to the power 2, तो ये क्या हो जाएगा, ये terminating हो जाएगा, कहने वाली बात ही नहीं है ना, तो ये terminate हो जाएगा। सिक्स वन, 23 upon 2 to the power 3 and 5 to the power 2। तो ये क्या होगा, ये देखिए 2 और 5 का फैक्टर है, इसलिए क्या हो जाएगा टर्मिनेटिंग, तो कहने वाली बात ही नहीं है। और सेवेंथ क्वेश्चन, सेवेंथ क्वेश्चन इज 129 upon 2 to the power 2, 5 to the power 7, 129 upon 2 to the power 2, 5 to the power 7 and 7 to the power 5। सो दिस इज अ सिंपलेस्ट फॉर्म, देयर इज नो कॉमन फैक्टर, सो इट इज नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग क्यों, क्योंकि सिर्फ 2 और 5 का फैक्टर नहीं है, इसमें 7 का भी फैक्टर है, इसलिए क्या हो गया नॉन टर्मिनेटिंग, 2 और 5 का फैक्टर होना चाहिए। ये सेवेंथ है, एट्थ क्वेश्चन है 6/15, एट्थ क्वेश्चन है 6/15, 6/15। अब यहाँ पे कोई ये सोच ले कि 6 को हम लिखते हैं 3 × 5, तो ये 3 है इसलिए नॉन टर्मिनेटिंग होगा, तो गलत हो जाएगा, क्यों, इसको पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना था, और ये हो गया 2/5, को प्राइम होना चाहिए, लिखवाया था ना कि को प्राइम होना चाहिए, तो 2 और 5 को प्राइम फॉर्म में है, और यहाँ सिर्फ 5 का ही फैक्टर है, इसलिए क्या होगा ये टर्मिनेटिंग। ध्यान रहे कि पहले सिंपलीफाई करना है, उसके बाद डिसाइड करना है। नाइन्थ और टेंथ, दो क्वेश्चन और रह गए। नाइन्थ है 35 अपॉन 50, 35 अपॉन 50, 35 अपॉन 50 को पहले 5 से कैंसिल कर देंगे, तो ये 7 अपॉन 10, और 7 अपॉन 10 क्या हो गया टर्मिनेटिंग, क्योंकि 7 और ये है 2 × 5, ये हो गया टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग डेसिमल। और टेंथ क्वेश्चन क्या है, टेंथ क्वेश्चन है आपका 77 अपॉन 210, 77 अपॉन 210, 77 अपॉन 210। तो 77 11 से कैंसिल हो सकता है, और 7 से, तो ये 11 हो गया, और 7 × 3 = 21, सो ये 30 हो गया। अब ये 11 और ये हो गया 3 × 2 × 5, इसमें 3 का फैक्टर है, इसलिए नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। ठीक है, इस तरह से आप कर सकते हैं कि आप देखेंगे सिर्फ 2 और 5 का फैक्टर हो तो टर्मिनेटिंग होगा, और 2 और 5 के अलावा कोई और भी फैक्टर होगा तो टर्मिनेटिंग नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरीके से इस तरह के कुछ क्वेश्चन आप कर सकते हैं, और इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए आपको पहले थ्योरम समझना होगा,
और थ्योरम समझने के बाद आप इस क्वेश्चन को ट्राई करें और देखें कि इसमें 2 और 5 के फैक्टर है कि नहीं है। आपको कोई फैक्टर अगर करने में, जैसे मैंने डायरेक्ट कर दिया, आपको दिक्कत हो रही है, मान लीजिए जैसे 343 है, आपको दिक्कत हो रही है, तो आप पहले देखें कि किससे डिवाइड होगा, 3 से डिवाइड होगा कि नहीं। डिवाइड होने के लिए क्या करेक्टरिस्टिक्स है 3 से डिवाइड होने के लिए, कि इनका सम ऑफ डिजिट 3 से डिवाइड होना चाहिए। तो 4 + 3 7 + 3 10, 10 3 से डिवाइड नहीं हो रहा तो ये 3 से डिवाइड नहीं होगा। इसी तरह से 2 से डिवाइड करने के लिए क्या क्राइटेरिया है, कि लास्ट डिजिट 0 2 4 6 8 होना चाहिए, तो 2 से डिवाइड होगा तो ये वो भी नहीं है, इवन नंबर नहीं है इसलिए 2 से डिवाइड नहीं होगा। तो 5 से देखेंगे, 5 से क्या क्राइटेरिया है, कि लास्ट डिजिट या तो 0 या 5 होना चाहिए, वो भी नहीं है तो इससे भी डिवाइड नहीं होगा। तो 7 से चेक कर लेंगे, 7 से ही डिवाइड हो रहा है, 7 4 जा 28 और ये हो गया 28, बच गया कितना 6 3 7 9 जा 63, तो ये हो गया, तो ये कैंसिल हो रहा है तो 49 आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि 7 से हम डिवाइड करेंगे तो 49 आ जाएगा, फिर 49 को आप 7 × 7 तो लिख ही सकते हैं, तो ये हो गया 7 × 49 एंड 49 इज 7 × 7, इसलिए इन तीनों को आप लिख सकते हैं 7 × 7 × 7 तीन बार, तो ऐसे आप डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। तो इतना क्वेश्चन अभी आप कर लीजिए और फिर ब्रेक के बाद बाकी क्वेश्चन जो बचे हैं वो कराते हैं और ये चैप्टर इस तरह से आज खत्म हो जाएगा, ठीक है। ओके, ऑल द बेस्ट, थोड़ी सी आप कर लीजिए इसको रिवीजन और अगली क्लास में फिर बात होती है, ठीक है।